आप देख रहे हैं डार्क नाइट। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी जरूर दबाएं ताकि आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको जल्द ही मिल जाए। तो चलिए बढ़ते हैं इस कहानी की ओर। दोस्तों, उदय अपने दोस्त के साथ उसके गांव आया हुआ था। उस शाम दोनों चाय पी रहे थे कि उदय ने संजय से पूछा, यार संजय, तुम तो कह रहे थे कि तुम्हारे गांव में दूर दूर तक कोई हॉस्पिटल नहीं है, फिर जो रास्ते में हॉस्पिटल था वो कहाँ से आया? इस पर संजय जवाब देते हुए कहता है कि वो हॉस्पिटल कई साल पहले बना था, मगर हॉस्पिटल कुछ ही महीनों में बंद हो गया। उदय पूछता है, आखिर इतना बड़ा हॉस्पिटल कुछ ही महीनों में कैसे बंद हो गया? बंद ही करना था तो खोला ही क्यों? इस पर संजय आगे बताते हुए कहता है, दरअसल जिस जमीन पर वो हॉस्पिटल बना है वह जमीन हॉन्टेड है। उस दौरान उस हॉस्पिटल में जितने भी मरीजों ने इलाज करवाया सभी के सभी मर गए। इस पर उदय हंसते हुए बोलता है कि क्या यार, पढ़े लिखे होने के बावजूद भी तुम इन भूत प्रेतों की बातों पर विश्वास करते हो, मुझे यकीन नहीं होता। संजय गंभीरता से बोलता है, देख यार, ये बातें मेरे और तेरे लिए फेक हो सकती हैं, मगर इन गांव वालों ने ये सब होते हुए देखा है। उदय को विश्वास नहीं हो रहा था कि वो हॉस्पिटल वाकई हॉन्टेड है और ऊपर से वर्षों से बंद पड़ा है, क्योंकि हॉस्पिटल बहुत अच्छी हालत में था, क्योंकि उसके आसपास बहुत अच्छी साफ सफाई थी, जैसे कि एक हॉस्पिटल की होनी चाहिए। आखिरकार दोनों की बहस समाप्त हुई और दोनों रात का खाना खाकर सो गए। जब काफ़ी रात हुई तो उदय को एक अजीब सी गंध आने लगी, जैसे किसी हॉस्पिटल से आती है। गंध इतनी तेज थी कि उदय से सोया भी नहीं जा रहा था। उसे लगा कि बाहर खुली हवा में इस तेज गंध से छुटकारा मिल जाएगा, लिहाजन वह बाहर सोने चला जाता है कि थोड़ी ही देर में उसे चीखने चिल्लाने की आवाज़ें आने लगती हैं, जबकि वहाँ आसपास कोई नहीं चीख रहा था। ध्यान देने पर उदय को ऐसा लग रहा था कि वो आवाज़ें गांव के हॉस्पिटल की ओर से आ रही थी। आखिर कौन इतनी रात गए चीख रहा है, ये पता लगाने के लिए उदय अकेला ही उस आवाज़ की ओर निकल पड़ता है। उदय चलते चलते हॉस्पिटल पहुंच जाता है, जहां वह देखता है कि वहां बहुत से लोग हैं और कुछ डॉक्टर्स भी। उदय ये सब देखकर उसे लगा कि हॉस्पिटल की भूतिया कहानी सुनाकर उसे सिर्फ डराना चाहता था। इतने में ही उस हॉस्पिटल में अफरा तफरी मच जाती है। वो लोग जो हॉस्पिटल में थे एक के बाद एक अजीब ढंग से मरने लगे और देखते ही देखते वहाँ चारों तरफ खून ही खून फैल जाता है। ये सब देखकर उदय बहुत डर गया। इतना सारा खून देखकर उसे उल्टी भी आने लगी कि तभी वो गांव की ओर भागता है कि संजय झूठ नहीं बल्कि सच बोल रहा था, और उदय दूसरे दिन ही शहर वापस लौट आता है। दोस्तों, अक्सर हमें ऐसी घटनाएं पहली नज़र में फेक लगती हैं, भले ही हम ऐसी बातों को माने या ना माने, मगर इन बातों का सम्मान जरूर करना चाहिए ताकि जाने अनजाने में हम मुसीबत में ना पड़ जाएं। तो दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। मैं आपका दोस्त राजकुमार जल्द ही मिलता हूँ।